तो नाजरीन, साबित हो गया अल्लाह के घर का तवाफ कभी नहीं रुक सकता। बैतुल्लाह की फिजाएं उस वक्त अल्लाह अकबर के नारों से गूंज उठीं जब जायरीन ने काबा की छत के ऐन ऊपर मताफ में परिंदों को दीवाना वार तवाफ करते हुए देखा। खाना काबा में तवाफ कभी नहीं रुक सकता, ये बात उस वक्त सच साबित हो गई जब कल रात इशा के बाद परिंदों के गौल ने खाना काबा के ऊपर मताफ की जगह पर तवाफ करना शुरू कर दिया। रूह परवर मनाजिर देखकर हरम में मौजूद ज़ायरीन नारे तकबीर बुलंद करने लगे। कोरोना वायरस की वजह से बैतुल्लाह के गिर मताफ में गुज़श्ता एक हफ्ते से तवाफ बंद है, लेकिन सफ़ेद परिंदों ने दीवाना वार तवाफ करके बैतुल्लाह शरीफ में तवाफ की सुन्नत को कायम रखा। वीडियो सोशल मीडिया पर तेजी से वायरल हो रही है। ये और हकीकत देखने का मंजर है। कोई नहीं है तो परिंदे तवाफ कर रहे हैं, बताओ। ये माशाअल्लाह। अल्लाहुल्लज़ी यहदीना जमीअन, अल्लाहुल्लज़ी नअतज़ बिही जमीअन। अल्लाहु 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 अल्लाह, अल्लाहु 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 अल्लाह, अल्लाहु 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 अल्लाह, अल्लाहु अल्लाहु अल्लाह। रहमते निछावर करता है तू, बरकतों से दामन भरता है तू। Wer ist der Mächtigste und der Barmherzigste? Wer hört unsere Gebete und schickt uns die Hilfe? Allahu, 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 Allah, Allahu, Allah.